सत श्री अकाल दोस्तों, शलिंदर बाड़ेवाल पेज ते तुहाडा स्वागत है। अज मैनूं 2 साल तकरीबन कैनेडा आए नूं हो चुके ने। अज कैनेडा का मैं 2 साल का सब तो स्ट्रोंग स्नो स्टॉर्म अज देखिया। आलमोस्ट 8 घंटे तो ज़्यादा स्नो पैंदी नूं हो चुके ने ते जो वैदर फोरकास्ट आ उहदे अकॉर्डिंग 6 तो 8 घंटे होर लगातार स्नो पैनी है। तो मैं तुहानूं सड़कों के ते हालात दिखाउणा भी की बन चुके ने।